सिंड्रेला अपनी माँ की कब्र के पास चुपचाप बैठती है। हवा दुख से भरी हुई है। सिंड्रेला के होठों से एक गंभीर वादा गूंजता है, मैं हमेशा दयालु और अच्छी रहूंगी। उसकी सौतेली माँ और बहनों का आगमन शांति को भंग कर देता है। उनके चेहरे तिरस्कार से विकृत हो जाते हैं। वे उसे डांटती हैं, उससे घर के काम पूरा करने की मांग करती हैं और लगातार ताना मारती हैं। राजमहल के भव्य हॉल में राजा का उत्सवपूर्ण वैभव के वातावरण में होता है। सिंड्रेला की सुंदरता राजकुमार को मोहित करती है। उनकी साझा हंसी हॉल में गूंजती है। जैसे ही आधी रात होती है, सिंड्रेला जल्दी से भाग जाती है। भव्य सीढ़ी पर एक सुनहरा चप्पल छोड़ जाती है। एक शाही गाड़ी सिंड्रेला के मामूली घर के सामने रुकती है, जो जीवन बदलने वाले क्षण का संकेत देती है। राजकुमार ने घोषणा की, मैं उस युवती को खोजने आया हूँ जिसका पैर इस सुनहरे चप्पल में फिट बैठता है। मैं किसी और से शादी करने की कसम खाता हूँ। घृणा करने वाली सौतेली बहनों के बीच सिंड्रेला आगे बढ़ती है और चप्पल उसके पैर पर नियतिपूर्ण पूर्णता के साथ फिसल जाती है। सिंड्रेला अपनी माँ की कब्र के पास चुपचाप बैठती है। हवा दुख से भरी हुई है। सिंड्रेला के होठों से एक गंभीर वादा गूंजता है, मैं हमेशा दयालु और अच्छी रहूंगी। उसकी सौतेली माँ और बहनों का आगमन शांति को भंग कर देता है। उनके चेहरे तिरस्कार से विकृत हो जाते हैं। वे उसे डांटती हैं, उससे घर के काम पूरा करने की मांग करती हैं और लगातार ताना मारती हैं। राजमहल के भव्य हॉल में राजा का उत्सवपूर्ण वैभव के वातावरण में होता है। सिंड्रेला की सुंदरता राजकुमार को मोहित करती है। उनकी साझा हंसी हॉल में गूंजती है। जैसे ही आधी रात होती है, सिंड्रेला जल्दी से भाग जाती है। भव्य सीढ़ी पर एक सुनहरा चप्पल छोड़ जाती है। एक शाही गाड़ी सिंड्रेला के मामूली घर के सामने रुकती है, जो जीवन बदलने वाले क्षण का संकेत देती है। राजकुमार ने घोषणा की, मैं उस युवती को खोजने आया हूँ जिसका पैर इस सुनहरे चप्पल में फिट बैठता है। मैं किसी और से शादी करने की कसम खाता हूँ। घृणा करने वाली सौतेली बहनों के बीच सिंड्रेला आगे बढ़ती है और चप्पल उसके पैर पर नियतिपूर्ण पूर्णता के साथ फिसल जाती है।